फाइनाली आमर पार्ट किना सरला देखिए यहाँ पार्ट आम सब कम्प्लीट हे तो विनायक मोटर्स आम किनिलु एपटे भाई को दुकान अच्छे R15 सब जिन आभेलेबुल ये तो तो चलते जी ग्यारेज रे दबा पार्ट से लैब पठेबे तो आसन जा तो यहाँ आम सुशांत भाई को ग्यारेज ये मो गाड़ी पड़ी जा देखो आपन मो गाड़ी को कंडीशन अच्छे आप देखो देखिपे यहाँ मो गाड़ी पूरा खोला है पड़ी पार्ट्स तो किसी ना फाइबर ना कि ना देखिपे आप आग सेक्शन टा देखो कि ना सेपट आम इंजिन आसे मेन इंजिन सेक्शन टा आम सेपट रही लैब को पठाव सब जिन आसी पहुँच जाए लैब को आमर पठाव ए सब जिन आसिक पहुँच जाए लैब को ए पठाव इंजिन सहित कनेक्टिंग रड सहित कौन लैब को पठाव आमर सुशांत भाई सेपटे अच्छा सुशांत भाई आमर मेन ओनर